चारों तरफ हरी घास बिछी थी, ऊंचे दरख्त कतारों में खड़े थे और ठंडी हुआ पत्तियों से सरसराती हुई गुजर रही थी। ये था आईना जंगल। सुबह की धूप दरख्तों के बीच से छनकर जमीन पर सुनहरी रोशनी बखेर रही थी। इसी जंगल के बीच एक गहरी वादी के पास रहता था नीलो, रंगों से भरा खूबसूरत मोर। नीलो को पूरा जंगल पसंद करता था। जब वो अपने रंगीन पर फैलाता तो जैसे पूरा जंगल जगमगा उठता और उसके परों से एक खास नर्म मीठी मौसीकी निकलती थी। एक जादुई बयान जिसे सब जानते थे, सब सुनते थे। लेकिन एक सुबह नदी के किनारे नाचते हुए नीलो राग गया। इसके परों की वो मीठी मौसीकी गायब थी। नीलो घबरा गया। मेरी दान कहाँ चली गई? वो फौरन अपने दोस्तों के पास भागा। हाथी बादशाह, मोटी बंदर, परी हरनी और टैटू तोता। प्री ने फिक्र से कहा, कल तक तो सब ठीक था। मोटी ने फौरन कहा, चिल्लू, तुम्हारी धन ढूंढते हैं। सब मिलकर गहरी वादी की तरफ बढ़े। वादी अंधेरी थी, पुरस्रार थी और दरख्तों का साया जमीन पर जाल की तरह फैला था। हाथी बादशाह ने कहा, एहतियात से। वादी के बीच में एक पुराना खोखला दरख्त खड़ा था। वह इसके अंदर से गुजरती तो हल्की हल्की गुनगुनाहट निकलती। नीलो राका, इसने अपने पर आहिस्ता से हिलाए और अचानक समझ गया, आह, मेरी देआन यहां फंस गई है। नीलो के परों में बंधी हुई रंगीन रेशमी डोर उड़कर इसी खोखले दरख्त में जा फंसी थी। वही डोर जो उसकी मौसीकी पैदा करती थी। इसने डोर निकाली। डोर परों को लगी ही थी कि टंग टंग, चरर चरर, वही प्यारी जादुई मौसीकी वापस आ गई। पूरा जंगल खुशी से भर गया। नदी चमकने लगी, हुआ गुनगुनाने लगी और नीलो ने अपने रंगीन पर फैलाकर जंगल को फिर से जादू से भर दिया। हाथी बादशाह ने मुस्कुराकर कहा, नीलो, तुम्हारी धन कभी खो नहीं सकती। वो हमेशा तुम्हारे अंदर होती है। बस कभी कभी इसे ढूंढने के लिए दोस्तों की जरूरत पड़ती है। इस रात जंगल में रंगों, मौसीकी और दोस्ती की खूबसूरत महफिल सजी। सबक, कभी कभी हम अपनी ही खूबियां भूल जाते हैं, लेकिन असल जादू हमेशा हमारे अंदर होता है।